All welcome once again for the last session of the first day on this 5-day training program organized by CIIT and CERT. And last day is always challenging because you already are given so many information to process. So nevertheless, I'll try to engage with you for an hour or so. Discuss about open educational resources and the concepts of licensing. And so if you have any question, query, please feel free to raise your hand, or you can post a question or concern or anything to share in the chat box as well. So allow me to share my screen. I hope my screen is visible. Yes, sir. It's visible. Thank you. So the title of this session is Open Educational Resources and Licensing. And this is me. I work in CIIT and CERT. So let's start with a quick video from YouTube on Open Educational Resources. About what it is. For the longest time, human societies evolved. But since not. Hello, whether the audio is also audible? I mean, can you hear the YouTube content audio as well? You are audible? No, what about the content that I played? That says so something. Long ago, peace changes. Yes. Can you hear? We can hear. I can hear. Yes. It is audible, sir. All right. एक YouTube वीडियो है अबाउट ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज जिसको मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ. एक्सपोनेंशियल फास्टर एंड फास्टर एंड फास्टर एंड फास्टर एंड फास्टर एंड अ लॉट फास्टर. दिस कांस्टेंट एवोल्यूशन इज ओनली पॉसिबल थ्रू द प्रोडक्शन एंड असिमिलेशन ऑफ नॉलेज एंड द सिस्टम ट्रांसमिटिंग इट फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन. The most efficient system we have come up with so far is formal education, a process whose pinnacle of achievement is a degree from a top university. The education given at these institutions opens a huge window of opportunities as students learn from the highest qualified professors and acquire the most cutting-edge knowledge available. But the system as it is cannot deliver this knowledge to everyone. It is by nature exclusive. Now, imagine that this were to change. How would our world be if everyone could benefit from the opportunities offered by studying at these institutions? Well, this is already happening. Some of the best universities in the US are openly sharing their courses online. And this is just part of the trend. The trend of open educational resources. OERs are revolutionary technologies of knowledge delivery that use the internet to share and spread educational content, making high quality education available for each motivated person to access for free. Opening access to top university courses is just one of the many things OERs can do. They can also serve as the best high school tutor, guiding you through thousands of topics with interactive exercises. They make up what may be the biggest textbook library in the world and provide the best tailored way to improve and broaden your professional skills at your own pace. OERs are creating a new system of education, one which is better adapted to respond to our highly dynamic economy. Equal access to knowledge means equal opportunities in life. And in a world with equal opportunities, it all depends on you. Now that's freedom.
All right. So the crux is that equal opportunity, equal access creates equal opportunity, right? So ये video यही कहना चाह रहा था कि जो traditional system of brick and mortar schooling है, चाहे college education है, हम सब जानते हैं कि वो best है, because वहाँ पे expert human teacher होता है, best से best institute होता है, and वहाँ से लोग सीखते हैं. But as we know, उसका scaling अच्छा, बहुत मुश्किल है, right? अच्छे क्वालिटी का टीचर का अवेलेबिलिटी सब जगह या अच्छे कंटेंट का अवेलेबिलिटी सब जगह नहीं होता. इसलिए द कॉन्सेप्ट इज कि हाउ वी कैन ओपन दिस शेयरिंग ऑफ नॉलेज विथ ईच अदर, राइट? तो यहां से ये शुरू होता है कॉन्सेप्ट कि एजुकेशनल रिसोर्सेज जो भी है वो ओपन है कि नहीं, ओपन इन द सेंस फ्रीली एक्सेसिबल है कि नहीं सबके साथ, एक दूसरे के साथ, ताकि हम शेयरिंग ऑफ नॉलेज से आगे बढ़े देश को, दुनिया को, राइट? तो जब कोई चीज ओपन है कि नहीं, जब हम बात करते हैं, इसका मतलब बाकी चीजें क्लोज्ड है. क्लोज्ड इन द सेंस जो चीजें कोई अपना संस्था बनाता है या व्यक्ति बनाते हैं और कहते हैं कि ये मेरा है. जब आप कहते हैं कि ये मेरा है, तो आप तय करते हैं कि आप किसके साथ शेयर करेंगे, कितना शेयर करेंगे, किसी को कितना एक्सेस देंगे, राइट? सो फ्रॉम देयर कम द कॉन्सेप्ट ऑफ ओपन एंड क्लोज. ओके, अब हम इसको थोड़ा लीगल टर्मिनोलॉजी में ले जाके समझना चाहेंगे, अगर क्योंकि हमारा दूसरा पार्ट ऑफ द डिस्कशन है लाइसेंसिंग. तो एक कॉन्सेप्ट है, आपने सुना होगा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, IPR हम कहते हैं. सो इंटेलेक्ट हम इसी को कहते हैं जहां पे हम अप्लाई करते हैं, एनीथिंग दैट वी क्रिएट बाय अप्लाइंग आवर ब्रेन, राइट? इंटेलेक्चुअल होता है इंटेलेक्ट, यूजिंग आवर इंटेलेक्ट. और प्रॉपर्टी आप सब जानते हैं, और अगर आप कोई इंटेलेक्ट से कुछ क्रिएट किए हुए कोई भी प्रॉपर्टी, उसमें किसका राइट है, राइट? तो जो क्रिएट करेगा, जो अपना ब्रेन लगा के, अपना दिमाग लगा के कोई भी चीज इजाद करेगा, डिस्कवर करेगा, इन्वेंट करेगा, राइट? सो उसका राइट हो जाएगा, लीगल राइट हो जाएगा. ओके, सो वहां से आता है कॉन्सेप्ट ऑफ IPR, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट. अब ये है क्या, ये एक राइट है, लीगल राइट, राइट गिवन टू द पर्सन फॉर देयर क्रिएशन ऑफ देयर माइंड. ओके, एंड इट्स एन एक्सक्लूसिव राइट ओनली टू द क्रिएटर, ताकि वो आपने जो भी क्रिएशन किया है, जो भी, चाहे आपने एक वीडियो बनाया है, आपने किताब लिखा है, आपने एक व्हीकल का, गाड़ी का इंजन डिजाइन किया है, आपने कोई नया फ्यूल निकाला है, आपने कोई भी तकनीक, कोई भी मटेरियल बनाया है जिसमें आपने अपना माइंड के अप्लाई किया है, तो फर्स्ट टाइम बनाया, आपने कहीं से कॉपी नहीं किया है, तो नेचुरली ऑटोमेटिकली जो भी वो चीजें इन्वेंट करता है उसी का राइट हो जाता है, लीगल राइट हो जाता है. किस चीज का राइट होता है, कि आप अपने हिसाब से इसको यूज कर सकते. अब आप, जब मैं कहता हूँ अपने आप हिसाब से यूज करते हैं, इन द सेंस आप तय कर सकते हैं कि आप किसी, मुझे या अगले किसी को भी, क्या आप फ्री बांटेंगे, या आप पैसे लेंगे, कितने पैसे लेंगे. सो देयर आर सर्टेन राइट्स दैट यू कैन एक्सक्लूसिवली दैट यू कैन एक्सरसाइज, आप तय कर सकते हैं, इसलिए आपका राइट हो जाता है. ओके, और उससे क्या होता है, उसका कुछ पॉजिटिव साइड्स भी है, कि आप अपना आइडियाज, आपने कुछ रिसर्च करके, एफर्ट लगा के, मेहनत करके कुछ निकाला, तो आप अपने आइडिया को प्रोटेक्ट कर पाते, ताकि आपने कुछ निकाला और सारी दुनिया से कॉपी ना कर सके, राइट? और उससे आप अपना फायदा ले पाते, इकोनॉमिक, फाइनेंशियल, मॉनेटरी बेनिफिट होता है, उससे फर्दर रिसर्च कर सकते हैं. और फीलिंग फॉर राइट्स हेल्प इनोवेटर्स प्रोटेक्ट देयर इनोवेशन. आप उस राइट को, आप अपने, आपने जो ये डिस्कवरी किया, इन्वेंशन किया, उसको कहीं पे रजिस्टर करना पड़ता है, राइट? इसलिए हम कहते हैं आमतौर पे पेटेंट्स, जब लोग पेटेंट निकालते हैं तो पेटेंट ऑफिस में अप्लाई करके पेटेंट मिलता है लोगों को. पेटेंट मतलब है कि आप कोई चीज दावा करते हैं कि मैंने ही डिस्कवर किया है, मेरा ही आविष्कार है. तो देयर आर गवर्नमेंट एजेंसी जहां पे आप अप्लाई करते हैं, उस पर पूछा जाता है कि भाई एनीबॉडी एल्स जो ये कॉन्टेस्ट करना चाहेंगे, एक्स पर्सन इज सेइंग ये उनका आविष्कार है. जब कोई कहता है नहीं, नो, देयर इज नो कॉन्टेस्ट, दैट मींस हां, आपको एक्सक्लूसिव राइट मिल जाए, राइट? तो उससे आप, जैसे मैंने यहां पे लिखा है तीन चार पॉइंट, आप कई फायदे ले सकते हैं. अब इसी से मिलता जुलता दो चार और कॉमन यूज टर्म्स है, जैसे कॉपीराइट्स है, रजिस्ट्री मार्क्स है, ट्रेडमार्क्स है, राइट? ये सब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को रजिस्टर करने का अलग अलग तरीका है. आप अपने किताब लिखते हैं या वेबसाइट बनाते हैं, तो आप उसपे कहते हैं कि मेरा कॉपीराइट, ठीक? और या फिर आप अपना ट्रेडमार्क जाके रजिस्टर कराते हैं, आपका कंपनी है, आपके उसमें अलग अलग कोई भी प्रोडक्ट निकाला, तो उनका, आपका एक ट्रेडमार्क होता है, ताकि वो कोई और यूज ना कर सके,
तो आप उस ट्रेडमार्क को भी रजिस्टर करते हैं। दीज आर लीगल वेज टू क्लेम किया आपका कॉपीराइट। और कॉपीराइट, जैसे कॉपीराइट को अगर आप रिवर्सली पढ़ेंगे तो ये राइट टू कॉपी, मतलब आप अपने चीजों को बार बार कॉपी कर सकते हैं, जैसे मैंने कहा भी कि आप क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे आपके ऊपर राइट है। और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे मैंने देने की कोशिश किया है कि जैसे आपने कोई नॉवेल लिखा, कोई कविता लिखा, कोई ड्रामा लिखा, फिल्म लिखा या बनाया, कोई पीस ऑफ म्यूजिक आपने कंपोज किया, या कोई भी आर्टिस्टिक वर्क लाइक ड्राइंग, पेंटिंग, फोटोग्राफ, स्कल्पचर, आर्किटेक्चरल डिजाइन और बहुत सारी चीजें, जो भी कोई भी एप्लीकेशन ऑफ माइंड से जो भी नॉवेल चीजें होगा, राइट, यहाँ पे जैसे हमने कुछ और भी एग्जाम्पल्स दिए हैं, ये सारे इंटेलेक्चुअल काम माना जाता है। अगर बशर्ते प्रोवाइडेड आपका काम नॉवेल है, पहली बार आप ही ने किया है, कहीं से आपने कॉपी नहीं, तो इस तरह का काम अगर आपका ओरिजिनल वर्क है तो आप इनमें आपका कॉपीराइट अप्लाई करके रजिस्टर कर सकते हैं कि ये मेरा कॉपीराइट, ये आपके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी हो जाता है, राइट। ये और भी कई सारे, जैसे कंप्यूटर प्रोग्राम बनाया आपने, आपने एक ड्रॉइंग बनाया, एक इमेज बनाया, एक फोटो खींचा आपने, तो ये सारे आपका, चाहे साइंटिफिक डिस्कवरी, स्कॉलरली डिस्कवरी, रिसर्च पेपर लिखा, तो ये सारे आपका कॉपीराइट, राइट, बिकॉज ये सारे ओरिजिनल वर्क में। जैसे मैंने कहा था कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को दो तीन तरीके से हम रिप्रेजेंट कर पाते हैं, कॉपीराइट से, ट्रेडमार्क से या पेटेंट से। ये अलग अलग तरीके से आप अपने काम को, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को रजिस्टर करते हैं कि हाँ ये मेरा है, ताकि दुनिया को पता लगे ये आपका है, ताकि कोई और आपके काम को रिप्लीकेट या कॉपी करने से पहले या दावा करने से पहले जान ले कि किसी और ने ये ऑलरेडी इन्वेंट कर लिया। ऑलराइट, नाउ अगर हम वी एज ए कंट्री अगर हम देखें तो आप जानते हैं कि किसी भी कंट्री के लिए डेवलपमेंट इंडेक्स में या हमारे प्रगति के लिए, डेवलपमेंट के लिए इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स में बहुत आगे रहना जरूरी है, राइट, क्योंकि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स में आप जितना ऊपर होंगे इसका मतलब आपका देश का उतना पेटेंट हो रहा है, उतना ट्रेडमार्क हो रहा है, इसका मतलब है कि आप साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल या इनोवेटिव काम में उतना आगे है। और आप जानते हैं कि आज की सेंचुरी में जहाँ नॉलेज इकोनॉमी है, बल्कि हम तो इंडस्ट्रियल इकोनॉमी से और आगे जा चुके हैं, तो वहां पे ये सारे जितने इंटेलेक्चुअल चीजें, कॉपीराइट जिस कंट्री के पास होगा, वो कंट्री ऑब्वियसली रिसर्च में, इनोवेशन में उतना आगे रहेगा, तो डेवलपमेंट भी होगा, राइट। सो एक यूएस चैम्बर ऑफ कॉमर्स का एक स्टडी में पाया गया था कि इंडिया वॉज रैंकिंग 42nd अमॉन्ग ग्लोबल, अगर मेजर 50-60 इकोनॉमी का देखा जाए तो हमारा बहुत अच्छा नहीं था। बट देन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ब्रॉट आउट, एक यूनियन कैबिनेट ने लाया था कि नेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट पॉलिसी, हम 2016 में गवर्नमेंट ने पाया था, ये URL है, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। इसका पर्पस क्या था कि हमारा IPR इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट रेजीम जो है वो हमारा आगे रहे ताकि हम एज ए कंट्री डेवलपमेंट कर सके, और गवर्नमेंट का जो अदर पॉलिसीज होता है जैसे मेक इन इंडिया इनिशिएटिव, आत्मनिर्भर भारत जिसको कहा जाता है, ये सब इनिशिएटिव उसी दिशा में है कि हम अपने देश को तरक्की की तरफ ले जाए, राइट। नाउ हमारे जिस कॉन्टेक्स्ट में, हम जिस कॉन्टेक्स्ट से आते हैं, हम स्कूली शिक्षा से ज्यादातर लोग बिलोंग करते हैं, राइट, हमारे काम में, हम जो रोजमर्रा के काम करते हैं वहां कहां कॉपीराइट की बात आती है। तो जैसे कि हम कोई कोई भी करिकुलर मटेरियल हो गया, जैसे टेक्स्ट बुक हो गया या कोई भी और टीचिंग लर्निंग रिसोर्सेज हो गया, तो हम कहीं से ले रहे हैं, प्राइमरीली आज के डेट में हम लोग इंटरनेट से ले रहे हैं, तो लेने से पहले हमें कंसर्न होने की जरूरत है कि किसका कॉपीराइट, या फिर हम कोई करिकुलर मटेरियल, टेक्स्ट बुक या टीचिंग लर्निंग मटेरियल बना रहे हैं, तो हमारे पास ये सवाल आ सकता है कि हमें सवाल करना चाहिए कि क्या मैं इसका, मेरे पास कॉपीराइट है, क्या मैं इसका कॉपीराइट IP रजिस्टर कर सकता हूँ, या कोई सॉफ्टवेयर या मोबाइल ऐप चाहे किसी और का यूज कर रहे हैं, तो कॉर्निंग करने से पहले आपको जानने की जरूरत है कि जो बनाने वाला है, चाहे वो व्यक्ति हो चाहे वो ऑर्गेनाइजेशन हो, क्या उन्होंने हमें अलाउ किया है फ्री यूज करने का, क्या उन्होंने पब्लिकली दिया है यूज करने के लिए, क्या मुझे वो कहीं भी उनको एक्नॉलेज करने की जरूरत है, क्या उन्होंने कहीं ऐसा टर्म्स एंड कंडीशन लिखा है कि किस किस पर्पस के लिए मैं यूज कर सकता हूँ, क्या मैं जब तक क्लास में बच्चों को पढ़ा रहा हूँ वहां तक दिखा सकता हूँ, या मैं कहीं कमर्शियल इस्तेमाल कर रहा हूँ, कहीं ट्यूशन सेंटर में यूज कर रहा हूँ, क्या वहां यूज कर सकता हूँ, सो दीज आर द एरियाज, या हम कहीं से ऑनलाइन वीडियोस, पॉडकास्ट या कोई मूवी डॉक्यूमेंट्री यूज करते हैं पढ़ने पढ़ाने के लिए, या कहीं हम फोटो कॉपी करते हैं किताब को, या स्कैन करते हैं, या कहीं से इंटरनेट से कोई चीज डाउनलोड करते हैं, या स्क्रीन कैप्चर करते हैं, तो क्या यहाँ पे कॉपीराइट
वायलेशन होता है क्या हमें देखने समझने की जरूरत है राइट बिकॉज दीज आर थिंग्स दैट वी डू यूजुअली टिपिकली इन अ डिजिटल मोड राइट. तो अभी तक तो मैं आपको बता रहा था कि कॉपीराइट का क्या फायदा है, कॉपीराइट क्यों चाहिए और कॉपीराइट कैसे आप कर सकते हैं या इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को आप रजिस्टर कैसे कर सकते हैं, लीगली कैसे दावा कर सकते हैं कि आप. बट जैसे आप जानते हैं कि कोई चीज आपने तो अपना कर लिया, जिसने भी डिस्कवर किया उसका कुछ चैलेंजेस भी है. प्राइमरीली क्या है कि ये ज्यादातर लोगों को मुहैया होने से रेस्ट्रिक्शन लगाता है, इट हिंडर्स एक्सेस राइट. बिकॉज क्यों हो जाता है, मैंने कुछ पॉइंट यहाँ पे लिखा है कि कॉपीराइटेड मटेरियल अगर किसी ने फ्री नहीं दिया, बेचने लगे कोई ऑर्गेनाइजेशन या कोई इंडिविजुअल कि मेरा है और मैं डिसाइड करूंगा कि इतने पैसे में मैं दूंगी या दूंगा, तो ये कुछ ज्यादातर यूजर के लिए एक्सपेंसिव हो जाता है. बिकॉज सब लोग उस तरह का कंटेंट को प्रोक्योर करके या उस तरह का सॉफ्टवेयर को पेमेंट बेसिस पे इस्तेमाल करना मुश्किल हो जाता है. जैसे हम कई बार कई सब्जेक्ट के स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर देखते हैं कि बच्चे को, मेरे बच्चे को हिस्ट्री पढ़ाना है या साइंस के कोई चीज समझाना है तो मैंने कहीं ऐप देखा या कोई सॉफ्टवेयर देखा उसको हम लोग इस्तेमाल करने लगते हैं, या कोई वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर हमने कहीं देखा हम लोग उसको इस्तेमाल करने लगते हैं. जब थोड़ा बहुत सीखते हैं फिर वो बता देता है कि आपने फ्री इतना ही देर यूज कर सकते थे, इसके बाद अब आपको पैसे देने हैं, मंथली इतना पैसे या एनुअली या वन टाइम इतने इतने पैसे देंगे तभी आप यूज कर पाएंगे. या फिर आपको बहुत लिमिटेड फीचर दिया जाता है, कहा जाता है कि अगर आप एडवांस वर्जन ऑफ द ऐप या सॉफ्टवेयर यूज करना चाहते हैं तो आपको इतने पैसे देना है सब्सक्रिप्शन लेना, तो ज्यादातर लोगों के लिए एक्सपेंसिव हो जाता है, पीपल मे नॉट बी एबल टू अफोर्ड इट राइट, ये हो जाता है. दूसरी दिक्कत क्या होती है कि अगर आपने किया कि जिस किसी ने भी कोई चीज इन्वेंट किया, इन्वेंट तो बड़ी बात है, फॉर एग्जाम्पल आपने कोई एक टीचिंग लर्निंग मटेरियल बनाया जो कि और लोगों के भी काम आ सकता था, फायदे हो सकते, पर आपने किया कि मैं रेस्ट्रिक्शन लगा देती हूँ, मैं और लोगों को यूज करने नहीं दूँ, तो उससे क्या होता है कि दूसरा व्यक्ति को अगर वो अगर नहीं जानता है और जानता भी है तो अगर यूज नहीं कर पा रहा है तो उसके लिए वो चैलेंजिंग हो जाता है, क्योंकि उसको दोबारा रीबिल्डिंग द व्हील इन द सेंस उसको दोबारा ये सारी चीजें अपना समय और मेहनत और रिसोर्स को वेस्ट करते हुए दोबारा लगाते हुए उसको बनाना पड़ता है. अलो कैन यू प्लीज कंफर्म, मेरे को आ रहा था कि मेरा इंटरनेट स्टेबल नहीं है, कैन यू हियर मी? हेलो या एनी वन ऑफ यू कैन यू प्लीज कंफर्म कि मेरे को सुन पा रहे हैं आप लोग? यस सर आवाज आ रही है आपकी सर. अच्छा अच्छा थैंक यू. और उससे क्या होता है कि क्योंकि आपने अच्छा चीज बनाया लेकिन आपने उसको और लोगों को एक्सेस करने नहीं दिया तो उससे इनोवेशन नहीं होता, क्योंकि आपने कोई चीज बनाया उससे आइडिया लेके और व्यक्ति उससे आगे बढ़ा सकता था, उससे और बेहतर कोई चीज बना सकता था आपके उस बेसिक या आपने जो चीज बनाया उससे आइडिया लेके उसको और आगे बढ़ा सकता था, लेकिन आपने उसको कॉपीराइटेड लगा के उसको रिस्ट्रिक्शन कर दिया, एक्सेस करने ही नहीं दिया, तो उससे इनोवेशन बहुत लिमिट हो गया, प्रोडक्टिविटी या क्रिएटिविटी लिमिटेड राइट. और फिर उससे क्या होता है कि आपने सोचिए कि कोई रिसर्चर अगर है, कोई रिसर्च इंस्टीट्यूशन है, वो अगर आप उन्होंने मेहनत करके कोई डेटा कलेक्शन किया रिसर्च पर्पस, अगर वो डेटा वो अगर शेयर कर देते दुनिया के साथ पब्लिक के साथ तो उस डेटा से उन्होंने तो अपना रिसर्च किया ही है, बाकी लोग और दूसरे तरीके से रिसर्च कर सकते थे, उससे बहुत सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो सकता था या बहुत सारे इंसाइट निकल के आ सकता था, लेकिन वो फिर लिमिटेशन हो जाता है क्योंकि फिर आप अपने चीजों को कॉपीराइट के नाम पे आपने रिस्ट्रिक्शन लगाते रहे. या फिर और आगे भी कुछ लोग जैसे कहते करते जैसे मैंने आपको पहले उदाहरण दिया था सॉफ्टवेयर का डिमांड बेस्ड प्राइस कंट्रोल, कि आपने कोई बेसिक फीचर लगा के यूजर को दे दिया कुछ देर यूज करने दिया, जैसे यूजर को इंटरेस्ट आने लगा डिमांड बढ़ गया आपका प्रोडक्ट का या आपका एप्लीकेशन का, आपने कह दिया कि अभी प्राइस बेस्ड कि अभी मैं इतना ही देर यूज करने दूंगा, इसके बाद अभी ये फीचर चाहिए या इससे आगे इस्तेमाल करना है तो यू हैव टू बाय अ सब्सक्रिप्शन राइट. तो इस तरह का कई सारे चैलेंजेस होता है जो कॉपीराइट से दिक्कत होता है राइट. So what we need, we in education domain, what we are saying is that ये बातें जो मैंने आज बताया आपको, ये बातें शायद for example एक domain आप लीजिए, for example medical domain. Medical domain में बहुत सारे बीमारी का drugs के ऊपर research चल रहा है, for example cancer हो या TB हो या इस तरह का बहुत सारे सालों से सदियों से research चल रहा है right. Companies, institutions, millions and millions of dollars लोग spend कर रहे हैं लेकिन उस तरह का कुछ खास रिजल्ट नहीं आता पा रहा.
फॉर एग्जाम्पल हमारे सामने कोविड कोविड था उस समय क्राइसिस था, तो उसका वैक्सीनेशन का एक रिसर्च था। इस तरह का केस में क्या होता है कि लोग सालों साल लगा दे रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, बहुत सारे पैसे समय जा रहा है, उसके बाद शायद कुछ निकल के आया। अब उस इस तरह के चीजों में अगर कॉपीराइट नहीं होगा उस संस्था के पास, तो क्या होगा, जैसे ही कुछ डिस्कवर होगा अगले दिन से सभी दूसरी कंपनी उसको कॉपी करने लगेगी, क्योंकि सोल्यूशन तो निकल गया, उस बीमारी का दवाई तो निकल गया। उस दवा को या उस कॉम्बिनेशन को अगर कॉपीराइटेड या प्रोटेक्टेड नहीं किया जाएगा, तो लोग फर्स्ट ऑफ ऑल इन द फर्स्ट इंस्टेंस इन्वेस्टिंग क्यों करेंगे अपने समय को, अपने धन को, राइट? तो हर डोमेन में आप ये नहीं कह सकते कि सब कुछ ओपन एक्सेस हो जाना चाहिए या ओपन सोर्स हो जाना चाहिए, राइट? फॉर एग्जाम्पल जो मूवीज बनते हैं बॉलीवुड हॉलीवुड या और जो प्रोडक्शन में कमर्शियल मूवी हो या नॉन कमर्शियल मूवी, उस तरह का मूवी में लोग जो बहुत सारे पैसे और समय इन्वेस्ट कर रहे हैं, अगर वो अगर कॉपीराइटेड नहीं होगा तो क्या होगा, फिर सब लोग उसको कोई पे ही नहीं करेगा, राइट? तो उसका तो नुकसान हो जाएगा। कोई इस तरह का इंटरेस्टिंग और क्रिटिकली एक्लेम काम के लिए इन्वेस्ट ही नहीं करेगा, राइट? बट हम जिस डोमेन में बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं टीचिंग लर्निंग और एजुकेशन डोमेन, वहां पे हम कह रहे हैं कि हमें ऐसा हर चीज को कॉपीराइट कर दोगे, प्रोटेक्टेड कर दोगे, तो इस तरह का चैलेंज आता है मोर सो इन डेवलपिंग कंट्री लाइक आवर्स इंडिया, जहाँ पे हर व्यक्ति हर चीज को सब्सक्राइब करके खरीद के शायद नहीं यूज कर सकता है टीचिंग लर्निंग पर्पज से, एजुकेशन पर्पज से, राइट? तो हम बात कर रहे हैं कि हमारे यहाँ कम से कम ऐसा एक सिस्टम हो जहाँ पे हम एक दूसरे के काम को रीयूज कर सकें। और रीयूज ही नहीं, मतलब आपने कुछ डिस्कवर किया, आपने कोई एक टीएलएम बनाया, उसको मैं भी यूज कर सकूं। और इतना ही नहीं, अगर आपने कुछ बनाया उसको मैं मिक्स करके और चीजों के साथ मिक्स करके उसको और इम्प्रूव कर सकूं और बेहतर भी बना सकूं। आपने एक तरीके से एक चीज बनाया, आपके वीडियो का कुछ क्लिप्स लेके, कुछ हिस्सा लेके मैं कुछ और एक इंटरेस्टिंग वीडियो बना लूं या एक और इंटरेस्टिंग कोर्स बना लूं, राइट? इससे दूसरे तरीके से दूसरे कॉन्सेप्ट भी समझा जा सकता है, या फिर समय समय पे उस तरह का कंटेंट को हम लोग रिवाइज कर सकते हैं कि डेटा रिलेटेड जहाँ कंटेंट होगा या इस तरह का चीजें होगा, वो अपडेट होने की जरूरत है समय समय पे, राइट? और हम लोग एक दूसरे के साथ रिडिस्ट्रीब्यूट कर सके और रिटेन कर सके अपनी अपनी कॉपीराइट। इन द सेंस वो टीचिंग लर्निंग मटेरियल भी अगर किसी ने बनाया तो किसी का तो कॉपीराइट होगा, किसी ने पहली बार बनाया। इस तरीके से हो कि हम ये सारा चीजें कर सके, हम कॉपीराइट जिसका ओरिजिनल है उसको हम क्रेडिट दे दें कि भाई दिस वर्क वाज इनिशियली डन बाय दिस मैन, दिस पर्सन या दिस ऑर्गेनाइजेशन। एट द सेम टाइम हम एक दूसरे का काम को यूज भी कर सके, जिसको हम रीयूज कह रहे हैं, रीमिक्स इन दम सेंस, हम लोग एक दूसरे का काम को मॉडिफाई चेंज या दो दो तीन कंटेंट को मिला के कोई नया तरीके से चौथा कंटेंट बना सके, जैसे मैंने कहा हम अपडेट कर सके और हम एक दूसरे के साथ शेयर कर सके। उस तरीके से क्या होगा, तो इस तरह अगर हम ऐसे कर पाते हैं तो वाइडर एक्सेस टू क्वालिटी टीचिंग लर्निंग मटेरियल या क्वालिटी कंटेंट का वाइडर एक्सेस हो पाएगा, चीजें और स्केलेबल होगा और इससे ज्यादा और ज्यादा इनोवेशन होगा, राइट? आपने एक असेसमेंट का टेक्निक बनाया, अगर वो आप कॉपीराइट करके अपने पास रख देंगे तो और टीचर्स को आइडिया कहाँ से लगेगा, अगर आप वो शेयर करेंगे तो उससे उस इनोवेटिव तरीका जो आपका असेसमेंट का है उससे दूसरा टीचर देख के उसको थोड़ा बहुत मॉडिफाई करके हो सकते हैं और बेहतर कुछ बना, राइट? इसी तरीके से इनोवेशन होता जाएगा, क्योंकि हम एक दूसरे के आइडिया से इंस्पायर्ड होंगे और आइडिया लेंगे, हमारा दिमाग खुलेगा और उससे हम और अपना भी कंट्रीब्यूशन देते हुए चीजों को आगे बढ़ाएंगे, राइट? सो टुगेदर एज ए कम्युनिटी हम लोग इम्प्रूव कर सकेंगे, आगे बढ़ेंगे। और इस तरह का चीजों में प्रोसेस में क्या होगा कि एक कम्युनिटी के तहत हम चलेंगे और शेयर्ड ओनरशिप, राइट? ओनरशिप का शेयरिंग होगा। तो इसको हम कहने से पहले, इसमें और आगे बढ़ने से पहले मैं कहना चाह रहा हूँ, कॉपीराइटेड कंटेंट जो भी होता है उसको हम दो तीन तरीके से कर सकते हैं। किसी ने कोई चीज कॉपीराइट बना दी, जैसे कोई सॉफ्टवेयर मैंने बताया माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक्सेल पावरपॉइंट ले लीजिए या एडोबी का कोई प्रोडक्ट ले लीजिए या कोई भी इस तरह का एजुकेशनल मटेरियल ले लीजिए, तो अगर वो कंपनी का एक्सक्लूसिव कॉपीराइट है तो आपके पास ऑप्शन क्या है, आप नीचे से अगर देखेंगे थर्ड को पहले देखेंगे तो हो सकता है आपको खरीदना पड़े उस लाइसेंस, या फिर किसी का डेटा है, फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने कहा किसी रिसर्चर ने कोई रिसर्च करके कोई डेटा कलेक्शन किया है, राइट? कि एक पर्टिकुलर एरिया में रेनी सीजन में बच्चों का है पार्टिसिपेशन या अटेंडेंस स्कूल कैसा है, उसके ऊपर किसी ने कोई डेटा कलेक्शन किया है फॉर एग्जाम्पल, तो उस डेटा को अगर आप
उन्होंने पब्लिकली रखा भी नहीं है, तो आप कैसे यूज कर सकते हैं? अगर आपको इस्तेमाल करने की जरूरत है, आप उनको लिख के परमिशन दे सकते हैं, उनके ईमेल कर सकते हैं, उनको फोन कर सकते हैं, जो भी कम्युनिकेशन का जरिया है कि कैन आई यूज योर डेटा फॉर अनदर रिसर्च, राइट? या फिर एजुकेशन में हम कहते हैं कि फेयर यूज। फेयर यूज मतलब कि कुछ कुछ एक्टिविटी जैसे टीचिंग, न्यूज रिपोर्टिंग, किसी के ऊपर रिसर्च करना, क्रिटिक लिखना, कमेंट्री करना, इस तरह का काम को हम फेयर फेयर यूज कहते हैं, राइट? तो फेयर यूज तब तक, ये जो दो पॉइंट मैंने फर्स्ट पॉइंट के अंदर लिखा, फेयर यूज तब तक फेयर यूज कहा जाता है द इफेक्ट ऑफ द यूज अपन पोटेंशियल मार्केट वैल्यू शुड ऑल्सो बी कंसिडर्ड, कि इतना फेयर यूज ना हो जाए कि उसका जो कमर्शियल वैल्यू है उसको हिट कर दे, इन द सेंस कि आप जब तक आप क्लासरूम में लिमिटेड बच्चों के साथ कर रहे हैं ठीक, बट उसको ये ना हो कि आप एक लार्ज स्केल ट्यूशन सिस्टम चला रहे हैं, वहां ले जाके आप यूज करके कह रहे हैं कि मैं टीचिंग में यूज कर रहा हूँ, ये फेयर यूज नो। और दूसरा पॉइंट क्या है कि आपका नेचर ऑफ यूज शुड ऑलवेज बी नॉन फॉर प्रॉफिट या नॉट प्रॉफिट, राइट? अब क्रिएटिव कॉमर्स में आने से पहले मैं लास्ट बताना चाह रहा हूँ यहाँ पे कि लाइसेंस, कॉपीराइट एंड लाइसेंसिंग। लाइसेंस क्या है? कोई भी कॉपीराइट हो होल्डर जो होता है, जो आईपीआर काम होता है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होता है, और जिसका होता है उसके पास उसका कॉपीराइट होता है, वो अगर चाहेंगे कि दूसरे व्यक्ति को भी मैं अपना चीजें कंटेंट या सॉफ्टवेयर यूज करने दूं, वो हमें या आपको एक लाइसेंस देते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब आप एंड्रॉयड फोन यूज खरीदते हैं या iOS एक आईफोन खरीदते हैं, और आप जब फर्स्ट टाइम उसको ओपन करते हैं, तो आप कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस को एग्री करते हैं। तो वहां पे क्या लिखा होता है कि ये एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम इज ए गूगल्स प्रोडक्ट या सिमिलरली फॉर एप्पल, और आप ये एग्री कर रहे हो कि हम आपको ये कंडीशन के तहत हम आपको हमारे सॉफ्टवेयर को यूज करने को दे रहे हैं। मतलब वी आर शेयरिंग वन लाइसेंस विद यू, वी आर गिविंग यू परमिशन टू यूज आवर कंटेंट, पर हम लोग बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशंस होता है, नीचे जाके हम लोग आई एग्री या एग्री को क्लिक करके आगे बढ़ते हैं। दैट इज नथिंग बट वी आर एग्रीइंग टू फॉलो देयर टर्म्स एंड कंडीशंस अंडर व्हिच दे आर गिविंग अस वन लाइसेंस। मींस लाइसेंस मींस परमिशन गिवन बाय द ओनर ऑफ द कंटेंट टू यूज देयर कंटेंट। सो अगर आप किसी चीज का लाइसेंस मिला है, उस केस में भी कॉपीराइट आपका नहीं हुआ, आप उस लाइसेंस जिस चीज का मिला है आपको, चाहे खरीद के लिया है या फ्री लिया है, तो आप उसका मल्टीपल कॉपी नहीं बना सकते, क्योंकि कॉपी करने का राइट तो कॉपीराइट तो अभी भी उसी के पास, राइट? आपको सिर्फ एक ही लाइसेंस मिला है, राइट? इसलिए जो लोग सॉफ्टवेयर के हम लोग सुनते हैं ना कि क्रैक वर्जन यूज करते, क्रैक वर्जन इज नथिंग बट इलीगल यूज ऑफ ए सॉफ्टवेयर, क्योंकि वो लाइसेंस आपको दैट ऑर्गेनाइजेशन वांटेड टू सेल यू अ लाइसेंस, आपने उसका क्रैक वर्जन कहीं से लिया है, दैट इज अ इलीगल वे ऑफ यूजिंग देयर सॉफ्टवेयर, नॉट लेजिटिमेट, राइट? समटाइम्स लाइसेंसेस आर परचेस्ड एंड समटाइम्स दे आर गिवन फ्रीली बाय द क्रिएटर, ओके? एंड क्रिएटिव कॉमन्स इज द मोस्ट फ्रीक्वेंटली यूज्ड एंड एक्सेसिबल फ्री लाइसेंसेस। अब हम आने चाह रहे हैं कि एक कॉन्सेप्ट है जिसको हम कहते हैं क्रिएटिव कॉमन्स, एक ऑर्गेनाइजेशन है जो हमें मदद करता है कि हम अपने कोई भी कंटेंट को, टीचिंग लर्निंग मटेरियल को दूसरे के साथ शेयर करना, वाइल एट द सेम टाइम हम अपना कॉपीराइट रिटेन करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपने कोई भी टीचिंग लर्निंग मटेरियल डिजिटल फॉर्मेट में बनाया, चाहे एक इमेज हो, चाहे एक किताब हो, चाहे एक वीडियो हो, एनिमेशन हो, सिमुलेशन हो, कोई भी तरीके का ई कंटेंट आपने बनाया है, और आपका कॉपीराइट है उस पर, क्योंकि आपने पहली बार इनोवेटिव ही आपका काम, राइट? तो उस तरह का ओरिजिनल वर्क है आपका अगर है, तो उसमें ऑटोमेटिकली ये वेबसाइट या एक ऑर्गेनाइजेशन जो क्रिएटिव कॉमन्स है, आपको अलाउ करता है कैसे आप अपना कॉपीराइट रिटेन करेंगे और आप एट द सेम टाइम लोगों के साथ शेयर करेंगे आपका, ठीक? तो ये कई तरीके का लाइसेंस चूज करने को आपको देता है, ठीक? ये कोई लीगल एंटिटी नहीं है, ये आपका लाइसेंस नहीं बनाता है, आप अपना कंटेंट पे आप अपना लाइसेंसिंग एक स्टेटमेंट एड करते हो, ये वेबसाइट के थ्रू अगर आप करते हो, तो एक स्टैंडर्ड वे ऑफ लाइसेंसिंग ऑफ योर वर्क यू कैन डू, ठीक? तो इसमें तीन चार एट्रीब्यूट होता है, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है फोर कंपोनेंट्स उन सब लाइसेंस के लिए। यह है BY by, फॉर एग्जाम्पल दिस इज ए वीडियो by रिजर्व करी, सो by का मतलब वो है कि by whom, who has created this content, this content is
ओरिजिनली प्रोड्यूस्ड बाय ये व्यक्ति होगा या संस्था होगा, वो समझाने के लिए, वो रिप्रेजेंट करने के लिए हम लोग बाय लिखते हैं कि एनी डिजिटल कंटेंट बाय हुम, सो एट्रीब्यूशन हम इसको लिखते हैं, किसको क्रेडिट देना है, किसको एट्रीब्यूशन देना, राइट। और सेकेंड जो हम लोग कंपोनेंट यूज करते हैं वो है एनसी, नॉन कमर्शियल। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक वीडियो बनाया और मैं तय करना चाहता हूँ कि ये मेरा ओरिजिनल वर्क है, तो मैं चाहता हूँ कि मैं लोगों को देना चाह रहा हूँ, बट बशर्ते वो प्रोवाइडेड वो कमर्शियल यूज ना करे। तो ये क्रिएटिव कॉमर्स वेबसाइट में जाके उस कंटेंट को लाइसेंसिंग जहां मैं कर रहा हूँ वहां पे मैं एनसी लिखूँ या एनसी चूज कर लूंगा। इसका मतलब क्या है कि मैं अपने लाइसेंस के आगे साथ नॉन कमर्शियल जोड़ दिया, मतलब कमर्शियल यूज अलाउ नहीं कर रहा हूँ, मैं रेस्ट्रिक्ट कर रहा हूँ, आई एम अलाउइंग ओनली नॉन कमर्शियल। एंड डी अगर एक दूसरा पहलू है, एक और कंपोनेंट है, अगर एनडी का मतलब क्या होता है, एनडी अलाउज मी, मी मींस हो द ओरिजिनल कॉपीराइट हो, मैं अपना काम को या क्रिएटिव वर्क को जब लाइसेंसिंग कर रहा हूं अगर मैं वहां पे एनडी चूज करूंगा तो मतलब है कि मैं नॉन डेरिवेटिव वर्क लिख रहा हूं। अब नॉन डेरिवेटिव का, डेरिवेटिव का मतलब क्या है, डेरिवेशन ऑफ एनीथिंग इज गिवन समथिंग यू डिराइव समथिंग आउट ऑफ इट। आपको एक मैंने कंटेंट दिया, आपको मैंने चार इमेज दिया, आपने वहां से उन इमेजेस को यूज करके एक एनिमेशन बनाया, आपको मैंने टेक्स्ट फाइल दिया उसको यूज करके आपने एक वीडियो बनाया, सो एक कंटेंट से दूसरा कंटेंट आपने डिराइव। तो मेरे ऊपर है कि जब मैं अपना कंटेंट को लाइसेंसिंग कर रहा हूँ कॉपीराइट के साथ, आपको शेयर करने का टर्म्स एंड कंडीशन तय कर रहा हूँ, तो वहां पर मैं चूज कर सकता हूँ कि क्या मैं आपको मेरे काम को डिराइव करने का परमिशन दू या ना। मतलब डिराइव तब कर पाते जब अपने मेरे काम को मॉडिफाई करते, चेंज करते, राइट। तो मैं चूज कर सकता हूँ कि क्या मैं अपने काम को डिराइव करने दू, मेरे काम से कोई और काम हो, मतलब कंटेंट से कोई और तरह का कंटेंट भी निकल सकता है। अगर मैं यस करूंगा तभी कोई भी और व्यक्ति जो मेरे इस कंटेंट को यूज करेगा इंटरनेट से या कहीं से लेके, चाहे ऑनलाइन चाहे ऑफलाइन, जहां से भी उसको मिला, तो मेरे ये लाइसेंसिंग तय करेगा कि उस व्यक्ति को मैं क्या लाइफ परमिशन दू। अगर मैं वहां लिख दूंगा एनडी मेरे लाइसेंस के आगे, दिस मींस मैं नॉन डेरिवेटिव, मतलब मैं कोई डेरिवेशन अलाउ नहीं कर रहा, मैं रिस्ट्रिक्शन लगा दी, मैं कुछ नहीं लिखा, इसका मतलब मुझे फर्क नहीं पड़ता आप चाहे कोई भी डिराइव करो या ना करो, दैट मींस यू कैन मॉडिफाई माय वर्क अप टू यू। यू वन फोर्थ कंपोनेंट वो है शेयर अलाइक। इसका मतलब है कि मैंने आपको मेरा एक वीडियो दिया, उसमें तो मैंने अपना टर्म्स एंड कंडीशन जो भी लाइसेंस लगाना था लगा दिया, आप यूज करिए मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, प्रोवाइडेड यू आर फॉलोइंग द टर्म्स एंड कंडीशंस, माय लाइसेंसिंग टर्म्स एंड कंडीशंस। अब बात आती है, फॉर एग्जांपल आपने मॉडिफाई किया कुछ और चेंज किया उस कंटेंट, अब बात आती है कि वो जो चेंज्ड कंटेंट, एक नया कंटेंट बन गया कुछ चेंज करने पे, उस कंटेंट को क्या आप भी शेयर करेंगे और कम्युनिटी के साथ, दुनिया के साथ, और टीचर के साथ, और स्टूडेंट के साथ करेंगे, तो किस लाइसेंस में? तो वहां पे शेयर अलाइक का मतलब होता है कि जैसे मैं आपको मुझसे मिला उसी टर्म्स एंड कंडीशन पे आप भी आगे बढ़ाइए मॉडिफाइड टर्म, राइट। इसको मैं आगे थोड़ा और खुलासा होगा, क्लैरिटी होगी कि एस ए क्या है, शेयर अलाइक। शेयर अलाइक लास्ट लाइन देखिए स्लाइड का, ओनली अप्लाइज टू डेरिवेटिव वर्ड, अगर आपने इस काम से कुछ डिराइव किया, मॉडिफाई किया, देन ओनली शेयर अलाइक की बात आती है, तभी ये नौबत आती है कि तय करने का कि आपको शेयर अलाइक करना है कि नहीं करना। तो अभी मैं और आगे बढ़ूं इससे पहले मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं कि क्रिएटिव कॉमन्स है क्या, creativecommons.org। आप देख सकते हैं ये URL है, गूगल में जाके हम लिखेंगे क्रिएटिव कॉमन्स ये दो शब्द तो आपको यही वेबसाइट मिल रहे हैं। ऑलराइट, ये एक वेबसाइट है, आप देख सकते हैं हु वी आर, इट्स ए नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन दैट एम्पावर्स पीपल टू ग्रो एंड सस्टेन देयर क्रिएटिव कॉमन्स, थ्राइविंग कॉमन्स इंस्टेड ऑफ शेयर्ड नॉलेज एंड कल्चर। ओके, यहाँ पे और देख सकते हैं कि किस तरह का लाइसेंस है। आवर लाइसेंस चूजर है, और ये कुछ एग्जाम्पल दे रहे हैं किस किस वेबसाइट में जाके आप क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस कंटेंट आपको मिल पा, राइट। और इसके अलावा अगर इस वेबसाइट के होम पेज में जाएंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे, तो आप देखेंगे कि बहुत सारे कंटेंट है
खान अकेडमी है, द एमईटी है, विकिपीडिया है, इस तरह का मेजर वेबसाइट्स है जहां पे आपको बहुत सारे क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस्ड कंटेंट मिल जाते हैं, इंक्लूडिंग दीक्षा, एनसीईआरटी, ई पाठशाला, एनसीईआरटी वेबसाइट इटसेल्फ एंड मेनी अदर पोर्टल्स, राइट। तो यहाँ पे मैं आऊंगा दोबारा जब मैं आपको थोड़ा सा डिस्कस कर लूँ कि व्हाट क्रिएटिव कॉमन्स इज, व्हाट आर द डिफरेंट लाइसेंसेस, वो जब हम थोड़ा डिस्कस कर ले तब हम आएंगे कि यहाँ से कैसे आप कोई भी कंटेंट पे आप अपना लाइसेंसिंग अप्लाई कर सकते, ठीक। तो फर्स्ट टाइप ऑफ क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस जो है वो हम कहते हैं सीसी बाय। यहाँ देख सकते हैं मेरे स्क्रीन में सीसी को एक साथ दो सी लिख के उसको एक सर्कल बना दिया जाता है बॉर्डर्ड, कि इसका मतलब हो जाता है कि क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस, इसको दर्शाने के लिए, पहचान कराने के लिए सीसी स्टैंड फॉर क्रिएटिव। डी वाई मैंने पहले कहा था कि समथिंग क्रिएटेड बाय होम, वो बाय बाय होम ओरिजिनल ओनर या ऑथर या क्रिएटर कौन है उनको वो एट्रीब्यूशन या क्रेडिट या रिकॉग्निशन देने के लिए हम यूज करते हैं बाय। सो कोई भी कंटेंट अगर लाइसेंस किसी ने भी कोई भी ई लर्निंग मटेरियल बनाया उसको उसने लाइसेंस कर दिया सीसी बाय, उसने अपने कंटेंट के नीचे या जिस भी वेबसाइट में वो कंटेंट रखा वहां लिख दिया कि दिस कंटेंट इज डिस्ट्रीब्यूटेड अंडर सीसी बाय लाइसेंस। ये एक स्टेटमेंट आपको पढ़ने को मिलता है कि कहीं भी इंटरनेट में या यूट्यूब में या किसी वेबसाइट में आपको कंटेंट मिला और वेबसाइट में उस कंटेंट के नीचे या वेबसाइट के कॉमन जो टर्म्स एंड कंडीशन होता है, टर्म्स ऑफ यूज पेज होता है, वहां जाके आपको पढ़ने को मिला all the contents of this website are licensed under Creative Commons CC BY license. अब आपको समझने की जरूरत कि इसका मतलब क्या है। इसका मतलब ये है कि this license allows anybody, reuser means हम और आप जो भी कोई भी आगे उस content को use करेंगे, उस हम लोग क्या क्या कर सकते हैं, हम उसको redistribute कर सकते हैं, ऐसा remix कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, अडॉप्ट कर सकते हैं, बिल्ड अप ऑन द मटेरियल कर सकते हैं, वी कैन क्रिएट अ थर्ड कंटेंट बिल्ड अप आई मीन बेस्ड ऑन दिस कंटेंट इन एनी मीडियम और फॉर्मेट। इसका मतलब कोई रिस्ट्रिक्शन ही नहीं, आप कुछ भी कर लो कंटेंट के साथ, लोगों को शेयर कर लो, डिस्ट्रीब्यूट कर लो, मॉडिफाई कर लो, मिक्स कर लो, अडॉप्ट कर लो, लैंग्वेज बदल दो, फॉर्मेट बदल लो, ओनली रिस्ट्रिक्शन इज सो लॉन्ग एज एट्रीब्यूशन इज गिवन टू द क्रिएटर। बस एक ही शर्त है कि जो भी ओरिजिनल क्रिएटर है उसको क्रेडिट दे दो, बाय लिख दो, बाय सीसी बाय लिख के दे दो उसका नाम, दिस कंटेंट इज ओरिजिनली डेवलप्ड बाय सीआईटी एनसीईआरटी फॉर एग्जांपल। तो ये हो गया कि ये कंटेंट का ओरिजिनल ऑथर कौन है, क्रिएटर कौन है, सीआईटी एनसीआरटी या खाली एनसीआरटी। उसके बाद आप उस कंटेंट को कुछ भी कर लो, अगर एनसीआरटी ने अपना कंटेंट सीसी बाय लाइसेंसिंग के तहत आपको दिया या कहीं भी रखा है जहां आपको मिला, ऑलराइट। This license allows for commercial use also, क्योंकि कोई restriction ही नहीं है, only restriction is कि आप creator को credit दें, okay? So ये सबसे least restricted है, ये सबसे खुला licensing है, इसमें कोई बंधन ही नहीं है, कोई restriction नहीं है, सिर्फ एक ही शर्त है, वो भी क्या, कि जो जिसने originally बनाया था creator है, उसको आप credit दे दो, mention कर दो कि this video originally created by, आप अपने ब्लॉग में लिखना है लिखो, आप अपने वीडियो के अंदर लगाना है लगाओ, जहां भी उसको लगाओगे वहां लिख दो नीचे छोटा से कि दिस कंटेंट इज ओरिजिनली क्रिएटेड बाय दिस पर्सन या दिस इंस्टीट्यूशन, सीसी बाय लिख। दूसरा आता है क्रिएटिव कॉमन्स सीसी बाय एसए। ये क्या कर रहा है, ये भी आप हम सबको जो भी हम लोग उस कंटेंट को यूज करेंगे आगे, किसी ने कोई कंटेंट लगा क्रिएट करके उसमें लाइसेंसिंग अप्लाई किया सीसी बाय एसए, अप्लाई करना क्या होता है, उसके नीचे लिख दिया कि आई एम रिलीजिंग दिस कंटेंट और आई एम शेयरिंग दिस कंटेंट विद द पब्लिक अंडर सीसी बाय एसए, ये एक लाइन लिख देना काफी है, उसने लिख दिया। इसका इम्प्लीकेशन या मतलब क्या है, मतलब ये है कि कोई भी उसको डिस्ट्रीब्यूट, रिमिक्स, अडॉप्ट या मॉडिफाई, बिल्ड अपॉन कुछ भी कर सकता है इन एनी मीडियम और फॉर्मेट भी, सो लॉन्ग एज पहला कंडीशन है एट्रीब्यूशन इज गिवन टू द क्रिएटर, वो सीसी बाय से आया। अब दूसरा पार्ट रह गया एसए, राइट। ये जो मैं आपके स्क्रीन में दिखा रहा हूँ, दी लाइसेंस अलाउज फॉर कमर्शियल यूज ऑल्सो,
अब लास्ट जो लाइन लाइन आता है इफ यू रिमिक्स एडॉप्ट या बिल्ड अपॉन द मटेरियल यू मस्ट लाइसेंस द मॉडिफाइड मटेरियल अंडर आइडेंटिकल टर्म्स. क्या मतलब है कि आपने मेरे से कंटेंट लिया सीसी बाई में क्या था कि आप कुछ भी कर लो का मतलब है आप कुछ भी चेंज कर लो कंटेंट को, कंटेंट का लाइसेंसिंग भी बदल दो मॉडिफाइड कंटेंट का, राइट. आपने सपोज एक कंटेंट मिला सीसी बाई, उसको ले जाके आपने कोई चेंज किया, उस चेंज कंटेंट पे आपने लिख दिया सीसी बाई एनसी, मतलब आप कमर्शियल यूज आपके मॉडिफाइड कंटेंट पे अलाउ नहीं करना चाहते, वो भी कर. बट ऐसे में क्या है सीसी बाई ऐसे का मतलब कि अगर आपने कोई चेंज किया उस कंटेंट को, जो रिमिक्स एडॉप्ट या बिल्ड अपन किया, देन यू मस्ट लाइसेंस द मॉडिफाइड मटेरियल अंडर आइडेंटिकल टर्म्स, कि आपने उस मॉडिफाइड कंटेंट को भी पब्लिक के साथ सेम लाइसेंस के तहत रिलीज करना पड़ेगा. ओके, ये बात तब बात आप पे लागू होती है कि अगर आपने उस कंटेंट को उठा के उस कंटेंट में कुछ भी चेंज किया, अगर चेंज नहीं किया सीसी बाई ऐसे कंटेंट को डाउनलोड किया यूज किया कोई दिक्कत नहीं, एज इट इज यूज कर रहे हो तो सिर्फ क्रेडिट दे दो सीसी बाई कौन, और अगर आप मॉडिफाई कर रहे हो तो मॉडिफाइड कंटेंट को आपको भी सीसी बाई ऐसे के तहत पब्लिक के साथ शेयर करना पड़ेगा. ये सेकेंड रेस्ट. थर्ड टाइप ऑफ क्रिएटिव कॉमन लाइसेंसिंग है सीसी बाई एनसी नॉन कमर्शियल. इसमें आप वो सारी चीजें आप पहले दोनों में जो कर रहे थे वो सब कर सकते हैं, बशर्ते ओनली नॉन कमर्शियल यूज ऑफ द वर्क इज परमिटेड. एनसी जहां लिख दिया मैंने मतलब नॉन कमर्शियल, चाहे सीसी बीवाई बाई एनसी इस तरह का भी लिख सकते हैं, या बाई बीवाई के लिए बाई समझाने के लिए जैसे ये ह्यूमन आइकन लगा देते हैं, और एनसी के लिए डॉलर सिंबल लिख के उसको क्रॉस कर दीजिए तो भी एक ही मतलब है कि नॉन कमर्शियल यूज को अलाउ नहीं करता एनसी है. ओके, इस तरह का कोई कंटेंट आपको कहीं मिलता है, कोई मटेरियल मिलता है डिजिटल फॉर्मेट में, और वहां अगर लिखा है सीसी बाई एनसी, तो उस तरह का कंटेंट को आप अगर आपने कोई ऐप बना के उसमें कोई चार्ज पैसे लेते हैं, या वेबसाइट बना के कि ये कोई भी मेरे कंटेंट को यूज करेगा मंथली इतने पैसे देना, उस तरह का वेबसाइट में आप किसी का सीसी बाई एनसी कंटेंट को अपलोड नहीं कर सकते, राइट. या आप कोई किताब लिख रहे हैं जिस किताब को आप सेल करेंगे मार्केट में, उस किताब के अंदर आपने किसी और का कंटेंट रेफर किया और वो कंटेंट सीसी बाई एनसी, तो आप उस कंटेंट को रेफर या यूज नहीं कर सकते, क्योंकि आप अपने किताब को सेल करेंगे मींस कमर्शियल करेंगे, और सीसी बाई एनसी का मतलब हो गया कि द क्रिएटर हैज रेस्ट्रिक्टेड कमर्शियल यूज, वो आपको कमर्शियल यूज अलाउ नहीं करता, राइट. ये है सीसी बाई एनसी, ये है थर्ड टाइप ऑफ लाइसेंस. अब फोर्थ टाइप ऑफ क्रिएटिव कॉमन लाइसेंसिंग जो है वो है सीसी बाई एनसीएसए. एनसी का मतलब भी आप जानते हैं और एसए का मतलब भी जानते हैं, राइट. तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं कि आप वो तमाम चीजें करिए, डिस्ट्रीब्यूट करिए, रिमिक्स करिए, अडॉप्ट करिए, बिल्ड अप करिए इन एनी मीडियम और फॉर्मेट, फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर नॉन कमर्शियल यूज क्योंकि एनसी लिख दिया गया, एंड सेकेंड कंडीशन इज ऑफ कोर्स यू आप ऑथर को क्रेडिट दीजिए, ओरिजिनल क्रिएटर को एट्रीब्यूशन दीजिए, और जो थर्ड कंडीशन है कि अगर बाई चांस आप चेंज करेंगे कुछ भी मॉडिफाई करेंगे तो मॉडिफाइड कंटेंट को भी आपको सीसी बाई एनसीएसए लिख के उसमें भी यही लाइसेंस लगा के पब्लिक के साथ रिलीज करना है. ये कंडीशन ऐसे का मतलब यही हो जाता है कि कोई भी ऐसे के ऐसे वर्ड यूज करके लाइसेंस किया हुआ कंटेंट आपको मिलता है, और अगर आप उस कंटेंट से कुछ मॉडिफाई करते हैं तो मॉडिफाइड कंटेंट को भी आपको पब्लिक के साथ सेम लाइसेंस लगा के शेयर करना, यही है ऐसे का और मतलब, राइट. एक और फिफ्थ टाइप ऑफ लाइसेंसिंग क्रिएटिव कॉमन्स को क्या है, वो है एनडी. मैंने आपको कहा था नॉन डेरिवेटिव का क्या मतलब, डेरिवेटिव या एडप्टेशन को अलाउ नहीं करना, रेस्ट्रिक्शन देना, मतलब आप मेरे काम को एज इट इज यूज कर लो, मुझे कोई दिक्कत नहीं, राइट. The license allows users to copy and distribute the material in any medium or format in unadapted form only. आप as long as हूबहू जैसा मिला वैसे यूज कर रहे हो हमें कोई दिक्कत नहीं, आप हमारे काम से ना कुछ derive कर सकते हो, ना कुछ बदल सकते हो, ना कुछ adapt कर सकते हो, और obviously आपको attribution creator को देना पड़ेगा, आप चाहे commercial use करो तो भी कोई दिक्कत नहीं, but आप उस content को change नहीं कर सकते. फॉर एग्जाम्पल एनसीआरटी आप अपने काम को सीसी बाई एनसीएनडी लिखता है, फोर्थ में मैं आता हूँ. सीसी बाई एनडी का
दो ही चीज मैंने बताया आपको कि आपको एक्नोलेजमेंट देना है, क्रेडिट देना है ओरिजिनल क्रिएटर को, और कुछ भी चीज मॉडिफाई या डिराइव नहीं कर सकते। अब ये आता है एनसीएनडी, ये सबसे रेस्ट्रिक्टेड है। सीसी बाई सबसे खुला था रेस्ट्रिक्शन, कोई लेस रेस्ट्रिक्टेड था, और सीसी बाई एनसीएनडी सबसे रेस्ट्रिक्टेड। इसमें क्या कह रहे हैं, कह रहे हैं कि आप ना तो कमर्शियल यूज कर सकते हो, एनसी है, और ना ही कोई चीज मॉडिफाई कर सकते, दोनों चीज नहीं कर सकते। इसका मतलब आप मेरे दिए हुए ओरिजिनल क्रिएटर ने जो भी शेयर किया जैसे दिया वैसे ही यूज करो, एज इट इज, कुछ भी चेंज मत करो, प्लस कोई भी कमर्शियल पर्पज के लिए यूज मत। फॉर एग्जाम्पल एनसीईआरटी आपने किताबों को सीसी बाई एनसीएनडी लाइसेंस के तहत आपने एनसीईआरटी वेबसाइट में शेयर किया, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि कोई भी व्यक्ति हमारे किताब को डाउनलोड करके यूज करना चाहे, करे, हमें कोई दिक्कत नहीं, कोई वायोलेशन ऑफ कॉपीराइट नहीं है। पहला कंडीशन कि वो कमर्शियल पर्पज के लिए यूज ना करे। दूसरा कंडीशन है कि हमारी किताब को छेड़ के छेड़े नहीं या मॉडिफाई ना करे, राइट, क्योंकि उससे किताब की सेंटिटी या मीनिंग ऑफ कॉन्सेप्ट या पर्पज ही बिगड़ सकता है। हर कोई अगर बदलने लगे एनसीईआरटी किताब को अपने हिसाब से चेंज करके बच्चों के साथ शेयर करने लगे, तो ये सब कुछ चीजों को ध्यान में रखते हुए कि एनडी प्लस एनसी दोनों काम नहीं कर सकते। अगर आप ना कमर्शियल पर्पज से यूज कर रहे हो ना कोई मॉडिफाई कर रहे हो, तब तक आप हमारे किताबों को डाउनलोड करके बार बार यूज करिए, कोई दिक्कत नहीं, आप कोई भी कॉपीराइट को वायोलेट नहीं कर रहे। तो ये इन्हें नेशनल ये 6 लाइसेंसिंग यहाँ पे दिया हुआ है, आप देख सकते हैं इन्हें एक ही फ्लो में आपके सामने। यहाँ पे जो फर्स्ट चीज दिया हुआ है वो है पब्लिक डोमेन। पब्लिक डोमेन का क्या मतलब है? पब्लिक डोमेन का ये मतलब है कि जो भी मटेरियल किसी ने भी कॉपीराइट नहीं लगाया, क्योंकि आपने एक वीडियो बनाया या आपने एक आर्टिकल लिखा, तो जब तक आप अपना दावा नहीं करेंगे कि ये मेरा है, आई एम द ऑथर, तब तक तो दुनिया को पता नहीं लगेगा। हम लोग अगर आप क्रेडिट भी दे, किसको दे, किसने बनाया, किसको पता, राइट? तो इस तरह का अगर कोई काम पब्लिक डोमेन में पड़ा हुआ है जिसमें या तो ऑथर को पता ही नहीं था कैसे अपना कॉपीराइट क्लेम करना है, या तो उन्होंने बॉदर ही नहीं किया कि मेरे को इससे क्या फर्क पड़ता है, लोग मेरे को नाम क्रेडिट दे ना दे, डज नॉट मैटर, जब तक लोग यूज कर रहे हैं कुछ सीख रहे हैं मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता। इस तरह का अगर आप मेंटेलिटी रखते हैं और आपने पब्लिक डोमेन में ले जाके जस्ट अपलोड करके कहीं छोड़ दिया, एक वीडियो बनाया आपने, आपको लगा कि काम का वीडियो है, आपने यूट्यूब में गए और अपलोड करके छोड़ दिया, तो वो पब्लिक डोमेन में आ गया। बहुत सारी वेबसाइट में आपने जाके कोई जहाँ जहाँ आपको अलाउ करता है कंटेंट फ्रीली अपलोड करने का, आपने वहां करके शेयर करके छोड़ दी और आपने कोई क्लेम ही नहीं किया किसका कॉपीराइट है, तो वो पब्लिक डोमेन में जाता है, राइट? सो मटेरियल दैट आर नॉट प्रोटेक्टेड बाय इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ सच एज कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, राइट, ये पब्लिक डोमेन में आता है। पब्लिक डोमेन में काम दो ही तरीके से आता है, या तो कॉपीराइट ओनर डिलीवरेटली उसको पब्लिक डोमेन में रख देता है, कोई क्लेम ही नहीं करता, या तो उसका कॉपीराइट एक्सपायर होता है, जैसे किताब के केस में शायद 40 ईयर 45 ईयर, उसके बाद ऑटोमेटिकली ऑथर का वो राइट या पब्लिशर का वो राइट खत्म हो जाता है, वो किताब अपने आप में पब्लिक डोमेन, राइट? बट पब्लिक डोमेन से भी कोई भी काम यूज करते समय आपको भले किसी को क्रेडिट देने की जरूरत नहीं है, बट आप उसको मेंशन कर दीजिए कि आपने कहाँ से लिया। अदरवाइज एक दूसरा जो पहलू हो जाता है प्लेजियरिज्म, क्योंकि आपने किसी और का काम को लेके अपना बोल के लिख देना इस इन एकेडमिक डोमेन, इट इज कॉल्ड प्लेजियरिज्म, राइट? आपको कम से कम बता देना चाहिए कि मेरे को किसने बनाया ये तो नहीं पता, but I have taken this content or this concept or this figure or this video from this website or from this place, right? Cite कर दिया। तो ये public domain है, यहाँ पे ये nutshell, और इसके बाद 6 licensing है, CC by, CC by SA, CC by NC, के CC by NC SA और CC by NC ND, right? तो ये इन नटशेल 6 licensing है, आप देख सकते हैं कि किस किस लाइसेंस के तहत आप क्या क्या यूज कर सकते हैं। जहां जहां एनसी लिखा है लास्ट के 3 लाइसेंस, वहां पे थर्ड कॉलम जहां कमर्शियल यूज है उसके नीचे क्रॉस लगा होता है, क्योंकि ये कमर्शियल यूज अलाउड नहीं। ये जैसे वेबसाइट से मैंने बताया था आपको, कई सारे क्रिएटिव कॉमन्स प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको क्रिएटिव कॉमन्स का कंटेंट मिल जाता है, राइट? अब हम जाते हैं इस वेबसाइट में जहां पे मैं आपको बता रहा था, क्रिएटिव कॉमन वेबसाइट, लाइसेंसिंग एंड टूल्स यहाँ पे है। इसमें अगर आप जाते हैं
तो आपको चूज ए लाइसेंसी ऑप्शन दिया होता है होम इसी में। तो अगर आप लेते हैं कि आवर चूजर, तो आप यहाँ पे यू कैन सिलेक्ट कि आपको सपोज एक वीडियो है, आपने एक वीडियो कंटेंट बनाया, आप उसमें लाइसेंसिंग अप्लाई करना चाहते हैं, डू यू नो पूछता है। अगर आप पहले से जानते हैं तो आपको बोल देता है कि आप अपना तय कर लो यहाँ से कौन सा है, ऐसे सीसी बाय। ये जो 4.0 है, ये लाइसेंसिंग के अलग अलग वर्जन है। अब ये लेटेस्ट वर्जन चल रहा है, ये 4.0 चल रहा है, राइट। इससे पहले 2, 2.5, 3 इस तरीके से चल रहा था। तो ये 6 लाइसेंस है, सीसी बाय, सीसी बाय एसए, एनडी, एनसी, एनसीएसए, एनसीएनडी। इसमें से जो भी आप लेंगे, सपोज आपने लिया सीसी बाय एनसी, ये 3 सिंबल आ गए आपके सामने, सीसी बाय एनसी, राइट। आपने नेक्स्ट किया, आप अपना काम का जो भी कंटेंट, उसका टाइटल क्या है, कौन क्रिएटर, वो कहीं अगर अपलोडेड किसी वेबसाइट में, उसका लिंक और कब बना, आप ये क्लिक कर दीजिए डन। तो यहाँ पे आपका ये जनरेट हो जाता है, आप इसको कॉपी करके ले जाके आप जहां भी डाल रहे हैं वहां पे ये चीज लिख के पेस्ट कर सकते हैं। अगर आप HTML पेज में इन्वाइट कर रहे हैं तो ये HTML कोड ले जाके कर सकते हैं, XMP फाइल में भी करना है तो भी कर सकते हैं, राइट। तो उससे क्या हो जाएगा, आपकी वेबसाइट में ये एक लिंक लग जाएगा उस कंटेंट के साथ। तो जो भी कोई उस लिंक को क्लिक करेगा तो उसको यहाँ पे ले आएगा इस पेज में, और आके उस व्यक्ति को पता लग जाएगा कि उस व्यक्ति को इस कंटेंट यूज करने से पहले क्या क्या करना है, क्या क्या रिस्ट्रिक्शन आपने लगाया। दिस इज वन वे। अगर आप दूसरे तरीके से करना चाहते हैं, अगर कहते हैं नहीं मेरे को नहीं पता क्या करना है, कौन सा लाइसेंस चूज करना, तो आप आगे बढ़ते हैं। तो इट आस्क्स यू कि आपको लोग एट्रीब्यूशन दे, क्रेडिट दे, आप चाहते कि नहीं चाहते। एनी वन यूजिंग माई वर्क मस्ट इंक्लूड प्रॉपर एट्रीब्यूशन। अगर आप हाँ कहते हैं तो बाई लग जाए, ना कहते हैं तो ये पब्लिक डोमेन में आ जाए, सीसी बाई, सीसी 1.0, ये सीसी 0 कहते हैं। वो मतलब है कि पब्लिक डोमेन में आ जाता है, कि आप डोनेट कर दे रहे हो, आप क्लेम ही नहीं करना चाह रहे हो कि आपका है या आपका कॉपीराइट है, राइट। सपोज आप ये लेते हैं, तो आपसे अगला पूछ रहा है कि क्या आप कमर्शियल वर्क यूज करने देना चाह रहे हैं, नहीं देना चाह रहे, अदर कैन यूज माई वर्क फॉर कमर्शियल पर्पज, कोई दिक्कत नहीं, कैन नॉट यूज, सॉरी कैन नॉट यूज कहेंगे तो ये एनसी आ जाएगा, ये जो डॉलर क्रॉस सिंबल ये आ जाएगा। अगर आप नहीं लिखेंगे तो ये नहीं आएगा, मतलब आप कमर्शियल भी यूज कर, यूज के लिए भी अलाउ कर रहे हो, आपको कोई दिक्कत नहीं। अगर आप कहते हो नहीं, अदर कैन नॉट यूज माई वर्क, ओके नेक्स्ट। डू यू वॉन्ट अदर्स टू allow, do you want to allow others to remix, adapt or build upon your work? Do you want to allow them to derivative ND? तो यहाँ आप कहते हैं कि yes, तो कोई दिक्कत नहीं, आप allow कर रहे हो, तो ND लिखने की जरूरत है। जहाँ आप ये कहोगे others may only use my work in unadapted, तो ND आ जाए, ND, ND को equal symbol से लिखा जाता है, मतलब जैसा था वैसे ही, आप कोई भी change नहीं। ठीक, next। आप कहते हो कि हाँ मेरे पास ही अथॉरिटी है, मैं ही ओनर हूँ इस कंटेंट, ऐसा नहीं है कि आपने किसी और का कंटेंट लाके कह रहे हो मेरा ही, आई हैव अंडरस्टूड एंड इट इज नॉट रिवोकेबल, नेक्स्ट। फिर आप वो डिटेल्स भरते हैं, फिर आपके पास ये आ जाता है, आप ये कॉपी करेंगे और जहाँ भी कंटेंट वर्ड फाइल में या मतलब HTML पेज में या कंटेंट के नीचे वहाँ आप लिख देंगे, तो ये लिंक इस तरह से बन के पेस्ट हो जाएगा। इसमें क्लिक करते ही जो भी कोई इस कंटेंट के नीचे क्लिक करेगा उसको इस तरीके से दिखेगा क्या अलाउड है क्या नहीं। फॉर एग्जाम्पल जैसे हमने यहाँ पे कुछ वेबसाइट का नाम देखा था इनके यहाँ, जहाँ पे ये कंटेंट्स है, फॉर एग्जाम्पल विकिपीडिया, राइट। विकिपीडिया आप जानते हैं, बहुत लोग यूज भी करते हैं विकिपीडिया, राइट। विकिपीडिया में हम लोग कुछ भी सर्च करते हैं तो विकिपीडिया में जाके उसका रिजल्ट आ जाता है, राइट। फॉर एग्जाम्पल मैंने लिखा इंडिया एजुकेशन सिस्टम, आई सर्च कंटेंट इन इंडियन एजुकेशन सिस्टम, मेरे को ये मिला एजुकेशन इन इंडिया, राइट। एंड देन आप उसके नीचे जाके
आप यहाँ लिखा लिखा टेक्स्ट इज अवेलेबल अंडर क्रिएटिव कॉमन्स एट्रिब्यूशन शेयर लाइक लाइसेंस 4.0 राइट। तो इसका मतलब है कि आप इसमें क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे कि सीसी बाई एस ए सीसी बाई एस ए लाइसेंस के दिन उन्होंने आपको शेयर किया। तो दे आर सेइंग कि आप क्या क्या कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हो इस आर्टिकल के कंटेंट के साथ। बट मैं आपको यहां बताना चाह रहा हूं कि विकिपीडिया का भी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन इज विकिमीडिया राइट। आई होप यू नो इट विकिमीडिया विकिमीडिया इज द ऑर्गेनाइजेशन जिसका ये सारा प्रोडक्ट्स है। विकिपीडिया इज द लार्जेस्ट प्रोडक्ट बट उनका विकिमीडिया कॉमन विकी बुक मेटा विकी विकी स्पीशीज विकी न्यूज विकी डिक्शनरी इस तरीके से बहुत सारे कंटेंट है और इसका नाम है द पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन इज कॉल्ड विकी मीडिया राइट। विकिमीडिया का ही तमाम सारे प्रोडक्ट्स ऑब्वियसली विकिपीडिया इज द मोस्ट पॉपुलर। विकिमीडिया कॉमन्स में अगर आप जाएंगे ये क्या है इतने सारे मीडिया फाइल्स मीडिया में इमेज स्टैटिक इमेज और एनिमेशन और वीडियो कंटेंट्स भी है राइट। आप अलग अलग तरीके से कंटेंट यहाँ जैसे विकिपीडिया में सर्च करते हैं उस तरीके से आप यहाँ भी सर्च कर सकते हैं कंटेंट को राइट। इतने सारे कंटेंट को सर्च करके आप अपने हिसाब से कंटेंट को ढूंढ सकते हैं सर्च कर सकते हैं फाइल एंड यू कैन यूज इट दोस मीडिया फॉर एग्जांपल आपने ये मीडिया कंटेंट है आपने देखा आप देख सकते हैं कि ये सीसी बाय 2.0 ये उस लाइसेंस के तहत ये लाइसेंस्ड है ऑलराइट। तो जितने सारे विकिमीडिया विकिपीडिया कंटेंट्स है खान एकेडमी कंटेंट्स है ये सारे क्रिएटिव कॉमन्स लाइसेंसिंग के तहत लाइसेंस्ड है हमारे साथ राइट। अगर हम फॉर एग्जाम्पल अभी ना इफ यू गो टू गूगल एंड इफ यू सर्च फॉर एग्जाम्पल कल्चर्स इन इंडिया राइट So you get to see all results, Wikipedia पे से लेके तमाम चीजें राइट। बट जैसे आप जानते हैं गूगल में भी आप डेडिकेटेडली खाली वीडियो ढूंढना है तो वीडियो ढूंढ सकते हैं आप इमेज ढूंढना है तो इमेज ढूंढ सकते हैं तो हमें इमेज में क्या सो ऑल दीज इमेजेस आर रिलेटेड टू वल्चर्स माई सर्च की वर्ड इज वल्चर्स इन इंडिया। बट यहाँ पे आप हर एक कंटेंट को आप यूज नहीं कर सकते क्योंकि कुछ कंटेंट फ्री है कुछ कंटेंट कॉपी राइटेड हर एक इमेज को आप अपने सर यू आर नॉट ऑडिबल आवाज नहीं आ रही है माय एंड सो मेरा कनेक्शन डिस्कनेक्ट हो गया था तो मैं आपको गूगल से दिखा रहा था कितना देर आप तक आप देख पाए थे इफ यू कैन समबडी कंफर्म गूगल सर्च कर रहा था मैं आप देख पा रहे थे यहाँ तक जैसे मैं गूगल में गया मैं दोबारा करता हूँ मैं कोई भी कीवर्ड सर्च करूँ मैं लिखता हूँ ट्रेन्स इन इंडिया राइट मैं गूगल में जाके सर्च किया अब ट्रेन के ऊपर IRCTC भी आएगा बहुत सारे विकिपीडिया पेज भी आएगा इमेज भी आएगा दुनिया भर के सब कुछ आएगा बट वहां पे मैं अगर खाली इमेज चाहिए मैं इमेज में क्लिक करूंगा तो मेरे को बहुत सारी इमेज मिलेगी। अब सारे चीजें तो मेरा मैं नहीं यूज कर सकता फॉर एग्जाम्पल ये रॉयटर्स का है ये बिजनेस टूडे का है ये इकोनॉमिक टाइम का है बिजनेस स्टैंडर्ड का है राइट। तो उन सब ऑर्गेनाइजेशन कॉपीराइट है तो मैं कैसे तय करूं कि कौन सा कंटेंट मैं यूज कर सकूं स्क्रीन इज नॉट विजिबल आई फॉरगॉट टू शेयर माय स्क्रीन अभी विजिबल है
Yes, it is visible. So, मैं आपको ये बता रहा था कि यहाँ पे जैसे इतने सारे ट्रेन के फोटोग्राफ जो मैंने गूगल में सर्च किया ट्रेन इन इंडिया, मैं बहुत सारे इमेजेस देखता हूँ, बट जरूरी नहीं कि सारे इमेजेस में से कोई भी उठा के मैं अपने कंटेंट में या कोई डॉक्यूमेंट या राइटअप बना रही हूँ उसमें मैं यूज कर सकूँ, बिकॉज कई सारे हो सकता है कॉपी राइटेड कंटेंट, या तो मुझे उनसे परमिशन लेना पड़ेगा लाइसेंस का, या तो अदरवाइज मैं यूज ही नहीं कर सकता, विच इज इलीगल. तो मेरे पास एक टूल यहाँ पे एक ऑप्शन है, इसमें अगर मैं जाऊंगा तो देयर इज दिस ऑप्शन कॉल्ड यूजेज राइट. टूल्स में क्लिक करने पे ओपन होता है, साइज है, कलर है, फिर है यूजेज राइट. वहां पे आप देखिए क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस एक ऑप्शन है, बाय डिफॉल्ट नॉट फिल्टर्ड बाय लाइसेंस, एक आता है क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस, इसमें क्लिक करूंगा अगर मैं, अब जो ट्रेन मेरे पास आते हैं वो उन साइट से है या उन लोगों को द्वारा अपडेटेड वो इमेजेस है जो मेरे इन्होंने क्रिएटिव कॉमन लाइसेंसिंग के तहत अपने इमेजेस को रिलीज किया है, चाहे फ्लिकर हो, चाहे विकिपीडिया हो, चाहे पिक्साइल हो, राइट, चाहे नीड पिक्स हो. ओके, अगर आप विकिमीडिया कॉमन में जाके देखेंगे उस कंटेंट को तो ये लाइसेंस डिटेल है और ये सीसी बाय एसए 2.0 है. अगर आप कोई दूसरा इमेज उठाते हैं फॉर एग्जांपल नीड पिक्स, यस नीड पिक्स में आप गए, नीड पिक्स में भी आप लाइसेंस डिटेल देखेंगे तो ये पब्लिक डोमेन पे है, राइट. आप कोई भी और उठा के देख लीजिए, पीएक्स हेयर करके वेबसाइट है, इसका भी लाइसेंस डिटेल देखिए तो ये भी पब्लिक डोमेन पे, राइट. तो या तो क्रिएटिव कॉमन्स या पब्लिक डोमेन वाले कंटेंट की मेरे को दिखाएगा अगर मैं यहाँ पे फिल्टर में लगा दूंगा टूल्स में जाके कि मेरे को सिर्फ क्रिएटिव कॉमन्स वाले लाइसेंस कंटेंट, राइट. अगर आप यूट्यूब में जाते हैं वहां पे आप जाके अगर कंटेंट फिल्टर करते हैं फॉर एग्जाम्पल आपने फिल्टर किया एक वर्ड फोटोसिंथेसिस को ऊपर आपको तमाम सारे वीडियो में, अब आपको नहीं पता कि कौन से कॉपीराइटेड है कौन सा क्या है, तो आप फिल्टर में चले जाइए, ये जो फिल्टर ऑप्शन है आप यूट्यूब फिल्टर में जाके आप यहाँ से क्रिएटिव कॉमर्स पे क्लिक कर लीजिए फीचर्स के अंदर, अभी आपको वीडियो भले नंबर ऑफ वीडियोस कम दिखेंगे बट जो वीडियो दिखेंगे ये स्पॉन्सर्ड तो ऑब्वियसली नहीं, ये एड है, स्पॉन्सर्ड मतलब हो गया कि ये एड है, इसको छोड़ के बाकी जो भी कंटेंट देखेंगे वो आपको क्रिएटिव कॉमर्स के कंटेंट मिल जाएंगे. तो यहाँ पे क्रिएटिव कॉमन एट्रीब्यूशन लाइसेंस रीयूज अलाउड, इस लाइसेंस के तहत उन्होंने आपको ये कंटेंट यूट्यूब ने भी शेयर किया. The amazing process. Right? So, इस तरीके से जैसे मैंने तो एग्जांपल दिया कि आप कैसे वीडियो को या ऑडियो को सर्च कर सकते, इसके अलावा आप इस कंटेंट के वेबसाइट में जाते हैं तो वहां वेबसाइट में या तो उस पेज के नीचे सीधा सीधा लिखा रहेगा कंटेंट के नीचे कॉपीराइट का या लाइसेंसिंग रहेगा, या कई वेबसाइट इतना क्लियर भी नहीं लिखता है उनका, कहीं भी जगह आपको मिलेगा लाइसेंसिंग, या तो मिलेगा टर्म्स एंड यूज या यूजेज पॉलिसी, तो इस तरह का शब्द जहां लिखा होगा उस पेज पे क्लिक करेंगे तो वहां पे लिखते हैं कि ऑल द कंटेंट ऑन दिस वेबसाइट आर एक्सक्लूसिवली कॉपीराइटेड अंडर दिस ऑर्गेनाइजेशन, इसका मतलब वो आपको शेयर नहीं कर रहे पब्लिक को यूज करने के लिए. अगर आपको क्रिएटिव कॉमन्स या कोई और लाइसेंसिंग है तो आपको मिल जाएगा, जैसे अगर आप कोई सॉफ्टवेयर देखते हैं तो हर एक सॉफ्टवेयर क्रिएटिव कॉमन लाइसेंसिंग नहीं होता वहां पे, या तो जैसे ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर लाइसेंसिंग होता है जैसे GNU GPL होता है, मोजिला फायरफॉक्स मोजिला होता है, इस तरीके से सॉफ्टवेयर के भी ओपन सोर्स लाइसेंस. यहाँ कुछ मैंने लिस्ट आउट किया था कुछ सर्च इंजिन्स कहाँ पे जाके आप क्रिएटिव कॉमन्स देख सकते हैं ऑडियो के लिए, टेक्स्ट के लिए, इमेज के लिए, वीडियो के लिए. तो चूंकि हम लोग ये शेयर करेंगे तो इसलिए मैं एक एक URL पढ़ के पढ़ने का मतलब नहीं है, तो यहाँ से जाके आप लोगों को अगर इंटरेस्ट हो यू कैन सी. ऑलराइट, बात आती है कि कौन लाइसेंसिंग अप्लाई कर सकता है, कैन यू अप्लाई सीस, यस प्रोवाइडेड यू आर द कॉपीराइट होल्डर, जो भी उस मालिक है ओनर है ओरिजिनल वर्क का वही व्यक्ति सिर्फ कॉपीराइट अप्लाई कर सकता है. बट यहाँ पे लास्ट लाइन इंपॉर्टेंट ही पढ़िए, अगर आपने कोई चीज
प्रिपेयर किया है, कुछ मटेरियल बनाया है जो आपके वर्क, आप कहीं जॉब करते हो, जॉब में आपको काम दिया गया था, वो काम फिर आप अपना नहीं कह सकते, उसमें फिर आप अपना कॉपीराइट नहीं लगा सकते। एक इम्पोर्टेंट टेक अवे है हमसे। और जैसे मैंने बताया था, मैंने आपको डेमो भी दिया था कि हाउ टू अप्लाई कॉपीराइट सीसी लाइसेंस, राइट। ये सब है ओपन एजुकेशनल रिसोर्स जो मैंने आपको बता दिया था। टीचिंग लर्निंग में कुछ ओपन एजुकेशनल रिसोर्स का मैंने एग्जाम्पल शुरू में दिया था, बट यहाँ पे कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट है, वर्चुअल लैब्स है, इंटरेक्टिव वीडियोस है, टेक्स्ट बुक्स है, ऑडियो वीडियो लेक्चर्स है, एनिमेशन है, जर्नल आर्टिकल्स है, इमेजेस है, सॉफ्टवेयर टूल्स है, ये सब ओईआरस, राइट। कुछ कुछ रिपोजिटरी का लिंक है, ओईआर प्लेटफॉर्म, कुछ कुछ इंडिया में जो ओईआर प्लेटफॉर्म है उनके कुछ कुछ लिंक है। इसके अलावा दीक्षा है एनसीआर के, राइट। और ये कुछ ग्लोबल है जहाँ पे आपको स्कूल से मिलता जुलता, स्कूल एजुकेशन से रिलेवेंट आपको मिल जाता है, राइट। सो आई विल टेक ए स्टॉप हियर, ताकि अगर सवाल जवाब है तो वी कैन टेक दोस, ऑलराइट। स्टॉप शेयरिंग माय स्क्रीन। अगर आप कुछ क्वेरी है, कुछ जॉब है, एनीथिंग यू शेयर, एनी क्वेश्चन। हेलो, गुड इवनिंग सर। आई एम रूफ अहमद खान फ्रॉम जम्मू एंड कश्मीर। सर, द लाइसेंस इज सीसी बाय एसए। व्हेन वी गिव अ लाइसेंस टू सीसी बाय एसए, डज द ओरिजिनल क्रिएटर हैव द कमर्शियल राइट्स और नॉट? सॉरी सर, जब हम सीसी बाय एसए लाइसेंस किसी को देते हैं तो उसमें क्रेडिट जो ओरिजिनल जो क्रिएटर होता है उनको हम क्रेडिट देते हैं, बट हम इसको कमर्शियलाइज भी कर सकते हैं। हाँ, क्या कमर्शियल राइट्स भी ओरिजिनल क्रिएटर को दे सकते हैं या उनको नहीं देने? नहीं, सीसी बाय ऐसे जहां लिख दिया तो आपने ओरिजिनल जिसने बनाया उसके पास तो राइट है ही कमर्शियल करने का। और सपोज मेरा कोई कंटेंट है, उसमें मैंने सीसी बाय ऐसे लिख दिया, तो मैं तो ओरिजिनल और क्रिएटर हूं, मेरे पास तो है ही लाइसेंस परमिशन, मतलब कॉमर्शियल यूज करने का। और आपको देते समय भी मैंने एनसी नहीं लिखा, मतलब आपको भी मैंने रिस्ट्रिक्ट नहीं किया कॉमर्शियल यूज, तो मैं ही नहीं आप भी इस्तेमाल कर सकते कॉमर्शियल। सर, व्हेन वी मॉडिफाई द सेम कंटेंट व्हिच यू हैव क्रिएटेड, व्हेन वी मॉडिफाई द कंटेंट एंड यूज इट फॉर कमर्शियल पर्पस, डज यू टू हैव द कमर्शियल राइट्स और ओनली आई हैव द कमर्शियल राइट्स व्हिच फॉर द कंटेंट व्हिच आई हैव क्रिएटेड और व्हिच आई हैव मॉडिफाइड? Only you have, because modified content you also have to release it back to the public under same CC by SLIs. That's the only restriction I put. Okay, thank you, sir. Thank you very much. Sir, it means that both have the commercial rights. However, if any correction is there, any addition is there, that need to be informed, that need to be put into the picture to the creator, right? Sorry, come again. Your voice is not. Sir, perfect. Both have the commercial rights. In case of essay, yes, anybody, however, the both have to keep this in the public domain. Yes, it has whatever to correction to is there, whatever correction yes, modification under is there, same license, it is yes, to be made in public domain under same CC by SA license, right? Share alike, that's the only restriction. The way I shared with you, you share it alike with others, okay? So, and also, I can use it for the commercial part, yes. सर, पीपीटी शेयर कर देना ग्रुप में। हाँ सर, डॉक्टर गुलशन या जो भी कोऑर्डिनेट कर रहे हैं हमारे यहाँ से, वो लोग आपको जो भी उनका प्लान है डेली बेसिस पे या व्हाटएवर, डेफिनेटली आपके साथ शेयर करते हैं।